ये है 42U का रैक। इसमें जनाब काफ़ी पुराना इक्विपमेंट लगा हुआ, केबलें लगी हुई हैं। इनको हम ट्रेस करके नंबरिंग करेंगे, टैगिंग करेंगे यूज़र एंड पे भी और इधर रैक में भी, ताकि ट्रेस करने में जो है ना, बाद में अगर कोई मसला मसाइल आए तो ट्रेस करने में आसानी हो। पैच पैनल चेंज करेंगे। उसके बाद इसमें स्विच वगैरह लगे हुए हैं। स्विच वगैरह के बाद जनाब इसमें वतीन का ODF लगा हुआ है। 40 नेट की फायरवॉल लगी हुई है। माइक्रोटिक का राउटर लगा जो इंटरनेट को मैनेज करता है। मीडिया कन्वर्टर लगा हुआ और सिस्को का वाईफाई डिवाइस लगी हुई है। इस रैक को हमने मैनेज करना है। इनकी अनमैनेज केबलें हैं, ये देखें किस तरह अनमैनेज केबलें हैं। और ये देखें, ये इनको डक्ट वगैरह लगानी है। ये देखें, ये सारी केबलें अनमैनेज और उल्ट पुल्ट पड़ी हुई हैं। IT के रिलेटेड कोई भी किसी भी किस्म का जनाब सवाल है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं।